नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेंद्र शर्मा आपका अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों, और उम्मीद करता हूं दोस्तों आप भी कुशल मंगल होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज दोस्तों हम ये रणबीर फिल्म एक्टर रणबीर सिंह को हम एक फ़ोटो हमने बनाई है, इसकी हम मशीनिंग करने वाले हैं दोस्तों। साइज इसका दोस्तों है 25 mm बाई 55 mm दोस्तों, और गहराई है इसकी 3 mm के आसपास। गहराई में इसकी ऊंचाई इसकी 3 mm है। मैं आपको मॉडल दिखाया था इसका, ये देखिए हमने ये प्रोग्राम भी बना लिया इसका, फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए गाइस, हमारी ये फ़ोटो हमने मशीनिंग करनी है इसकी आज। आप देखेंगे इसको हमने क्या क्या हमें इसको उठाना है, क्या क्या इसका प्रोसीजर, क्या काम करना है। इसको मैंने दोस्तों फ़ोटो एडिट्स में इसको उठाया हुआ है, इसको 3 mm ऊपर, और ऊपर मैंने नाम भी लिखा हुआ है। आप देखिए ध्यान से, इसको 1 mm गहरा उठा हुआ RANBEER रणबीर, और नीचे मैंने इसकी फ़ोटो बना रखी है रणबीर सिंह की। दोस्तों मैं प्रोग्राम भी दिखा दूंगा आपको थोड़ा सा। ये देखिए मैंने एक प्रोग्राम बनाया है इसका, MR का टूल है, मशीन रिलीफ का टूल है दोस्तों। सिलेक्टेड वेक्टर से बनाया है, बाहर आउटलाइन से इसको 1 mm का बॉल नॉज है दोस्तों। ये देखिए रास्टर में चला रहा हूँ इसको, मैं क्लोज कर देता हूँ इसको मैं। अब दूसरा टूल मैंने जो चलाया वो दिखाता हूँ आपको। वो दूसरा टूल चलाया मैंने 0.2 का फ्रेंड। ये देखिए फ्रेंड, इसके अंदर मैंने सिलेक्टेड वेक्टर से सिलेक्ट किया हुआ है इसको। रास्टर एंगल से चलाऊंगा इसको। टूल हमारा 0.2 का, नीचे देखें आप इसके अंदर, आप जहाँ मेरा कर्सर घूम रहा है यहाँ पर 0.2 कॉनिकल है। ये फुलन ऐसे बनाया मैंने, इसको मैंने क्लोज कर दिया, इसको अनसेलेक्ट कर दिया। अब लेके चल रहे हैं दोस्तों, इसको सेव करके मैं आपको मशीन पे लेकर चलता हूँ, और वहाँ देखते हैं इसमें हमें कैसे कटिंग कर पाते हैं और किस तरीके से ये इसका रिजल्ट आता है इसमें। ठीक है गाइज, मिलते हैं वहाँ पर आपको मशीन पर। ये देखिए दोस्तों, हम मशीन पर आ गए हैं। हमने कंप्यूटर ऑन कर लिया है, यहाँ पर प्रोग्राम भी लोड कर लिया है। आप देखें यहाँ पे लिखा हुआ है 1311 बॉल नॉज MR सरफेस आल डेप्थ एट 3.0। सिमुलेशन करके दिखाता हूँ दोस्तों मैं आपको इसको। देखिए सिमुलेशन किया है मैंने, तो टाइम दिखा रहा है 2 मिनट 42 सेकंड का टाइम दिखा रहा है दोस्तों। हमने इसको ऑफ कर दिया। यहाँ से मैंने सेटिंग कर रखी है इसकी। देखिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। यहाँ मैंने सेटिंग अलाइनमेंट करके इसका मैंने ये कट चला रखा है। यहाँ पर आउटसाइड मैंने पहले इसकी हल्का सा एंगल चेक करना होता है इसको, वो मैंने चला रखा है। अब मेरे को सिर्फ मशीन ऑन करनी है। यहाँ पर जो प्रोग्राम चलेगा हमारा, रफिंग करेगा इसका, उसको देखते हैं दोस्तों।
गाइस हमारा टूल यहाँ पर बॉल लॉन्च का 1 mm का टूल चल रहा है। देखिए कि मैं स्मूथली कटिंग कर रहा है, जीरो बना कर चला रहा हूँ दोस्तों इसको मैं। इसमें आप देखिए आपको काफ़ी एक्सपीरियंस होगा, ये जीरो बनाकर टूल चलाते हैं तो कैसे रनिंग करता है। ये दोस्तों ब्रास है, ब्रास तो कट जाता है, लेकिन अगर आपने मटेरियल काटना है MS राइस वगैरह, उसमें आपको लिफ्ट करके चलाना पड़ता है इसका 50%। इतना कट नहीं उठाती मशीन जितना इसमें कट रही ले रहा है। इतनी देर में तो कट टूट जाता है दोस्तों। इसलिए ये डिपेंड करता है मटेरियल आपका कौन सा है, उसके हिसाब से आपको इसका स्टेप डाउन भी रखना पड़ता है और आपको MR का टूल उठाकर चलाना पड़ता है पहला। ये देखिए यहाँ पर गाइस 3.4 का 3.5 mm 3.4 का ये कट चल रहा है इसमें, 3.4 mm का। इतना गहरा कट उठा नहीं पाता दोस्तों लोहे के अंदर, ये ब्रास में तो उठा लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीड दोस्तों मैंने इसकी 20% कर रखी है ताकि मेरे कट पे लोड ना पड़े। ये स्मूथली काट देगा 2-3 मिनट का प्रोग्राम है या ज़्यादा, अब मान लीजिए इसको 6-7 मिनट में काट देगा।
देखिए गाइज, हमारा ये 1 का बॉल नोज हमारा प्रोग्राम ख़त्म हो गया दोस्तों। अब हम इसकी मशीनिंग करेंगे 0.2 कॉनिकल से दोस्तों। ये देखिए गाइज, हमारी मशीन जो बनी हुई है भारत मशीन टूल की बनी हुई है यहाँ पर। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें बहुत बढ़िया मशीन काम करती है यहाँ पर। मैं आपको इतने के बारे में नहीं कहूँगा क्योंकि मुझे अच्छा लगता बताना कि मैं किसी को हाईलाइट कर रहा हूँ तो आप लोगों को इससे फ़ायदा पहुँचे। आप कोई भी कांटेक्ट करना चाहे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। सब दे रखा है, ईमेल आईडी दे रखी है, कांटेक्ट दे रखा है। कांटेक्ट पर्सन इसमें कार्तिक, मिस्टर कार्तिक मिलेंगे आपको। आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं एनी टाइम। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू। ये देखिए गाइज, मैंने नया प्रोग्राम इसमें सेलेक्ट कर लिया है, यहाँ पे लोड कर लिया है। 132 नंबर है इसका और 0.1 कॉनिकल का प्रोग्राम है दोस्तों। ये सरफेस हाल चलेगा, डेप्थ है 3.4 mm दोस्तों। मैं सिमुलेशन करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए गाइस, इसमें यहाँ सिमुलेशन आ रहा, टाइम भी मैं दिखा देता हूँ आपको। इतना टाइम लगेगा इसके अंदर, लगेगा टाइम 25 मिनट 26 सेकंड, यानी आप आधा घंटा मान लीजिए इसको तकरीबन। इसके अंदर आधे को आप 30 मिनट को आप मल्टीप्लाई कर दी 3 से, अगर 30 की स्पीड से चलाएंगे तो तकरीबन 1-1.5 घंटा लगेगा दोस्तों इसको मशीनिंग होने में। तो ठीक है दोस्तों, हम शुरू करते हैं इसको। गाइस, मैं इसको कलरफुल कर लिया थोड़ा सा, आपकी विजिबिलिटी थोड़े से भी इसमें मैं कैमरे में विजिबिलिटी बढ़ाने के लिए, थोड़ा सा इम्प्रेसिव करने के लिए। इससे अच्छा लगेगा थोड़ा देखने में मशीन कटर कहाँ चल रहा है, इतना हमें क्लियर नज़र आता है दोस्तों उसमें। देखिए गाइस, हमारी यहाँ पर पॉलिश होना शुरू हो गया इस पर।
ये देखिए गाइस, हमारा ये फोटो तैयार है। यहाँ पर मशीनिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। मैं लेटर को लेने की कोशिश करूँगा आपको दिखाने की। RANBEER। दोस्तों अभी हमारे ये हम इसको एक सैंपल के तौर पर बना कर दे रहे हैं पार्टी को। अभी अगर अप्रूव मिलता है तो हमको इसको साइज़ को बड़ा बनाना पड़ेगा। तकरीबन 6 इंची बड़ा पीस बनेगा दोस्तों ये। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों ऐसे ही अपना कोऑपरेशन देते रहें। मैं आपके लिए नई नई वीडियो लाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए एक बार और मैं धन्यवाद बोलता हूँ दोस्तों आपका। एंड विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू वेरी मच। नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेंद्र शर्मा आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसे दोस्तों आपने आज देखा कि हमने एक रणवीर सिंह की एक फ़ोटो काटी है। इसके अंदर 3 mm गहरी थी, वो तकरीबन 3.4 गहरी थी दोस्तों, और 25 mm विड्थ थी इसकी, और हाइट थी इसकी 55 mm दोस्तों। इसकी हमने मशीनिंग की है दोस्तों। ये देखिए,
देखिए दोस्तों, आपने देखा वीडियो के अंदर अच्छा खासा, ये हमारा अभी सैंपल बन के जा रहा है पार्टी के पास में। पार्टी से अप्रूवल मिलेगा तो साइज इसका कम से कम 4 या 5 गुना बड़ा ही बनेगा दोस्तों। इसलिए आपने देखा होगा इसके अंदर फेस के अंदर थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। फेस हमारा बहुत ही, फेस के अंदर हमारी जगह नहीं मिल रही हमें इसको टूल चलाने के लिए। फेस थोड़ा हम क्लियर करेंगे इसका, ये जैसे साइज बड़ा बनेगा तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा दोस्तों इसमें। बाकी पोर्शन दोस्तों इसका ठीक है। बाकी आप नीचे वाला पोर्शन देखेंगे बिलो द नेक, आप देखेंगे बहुत ही ठीक ठाक आ रहा है, बढ़िया पीस आया निकल के। ऊपर लेटर भी हमारे थोड़े से हो गए, वो हमारी सारी जो भी इसमें कमी दिख रही है वो सारी इसमें रिकवर हो जाएगी हमारा बड़े साइज़ के अंदर ही। ऐसा ऑलरेडी हम पार्टी को पीस पहले भी दे चुके हैं, अभी भी दे रहे हैं दोस्तों। इसका हमने फोटो ट्रेस किया, ट्रेस करके इसके ट्रेसिंग करने के बाद में हमने वेक्टर बनाकर इसके उठाए हैं दोस्तों। इसको बहुत अच्छे तरीके से काटा है इसको, देखिए दोस्तों। आपने वीडियो में देखा है मैंने किस तरीके काटा है। पहले मैंने एक का बॉलर चलाया इसके अंदर, उसके बाद 0.1 कॉर्न निकाल कर मैंने टूल चलाया इसमें। इसी से मैंने इसकी फिनिशिंग की है दोस्तों। अभी वीडियो को आप में देखेंगे इसके अंदर मैं आपको टेक्निकल चीज़ें बताऊंगा आती है आने वाले टाइम के अंदर। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मैं ऐसे ही आपके लिए नई नई वीडियो लाता रहूँगा, और CNC मशीन के बारे में तरह तरह के इसके अंदर किस तरह काम होता है वो भी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा दोस्तों। मेरी वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। फिर मिलते हैं नए असाइनमेंट के ऊपर। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू, थैंक यू।